अगर आप अपने लाखों रुपए की एलईडी अपनी आंखों के सामने बनवाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। जी हाँ भाई, ये हम आ चुके हैं अरसलान भाई की शॉप के ऊपर। ये भाई की खसूसियत ये है कि आपको पहले कुर्सी देके बिठाएंगे और आपकी लाखों रुपए की एलईडी आपके सामने खोलेंगे और आपके सामने रिपेयर करेंगे। और इसके अलावा हम आपको ये बता दें, इनके पास ये मदरबोर्ड होते हैं, ये चाइना के होते हैं, ओरिजिनल होते हैं, स्मार्ट होते हैं। 2500 से 3000 के बीच से ये स्टार्ट होता है। उसके बाद जिस तरह की आपकी एलईडी जितनी महंगी होती है उस हिसाब से जो है आपको रीजनेबल प्राइस में जो है आपको यहाँ पे बोर्ड मिल जाएंगे। इसके अलावा अरसलान भाई जो क्या करते हैं, बैक लाइट 32 इंच चाइना की एलसीडी अगर आपके पास, सिर्फ और सिर्फ 1500 रुपये में उसकी बैक लाइट्स न्यू डाल के देंगे, चेंज करके देंगे। इसके अलावा अगर आपके पास ओरिएंट हायर की जो भी है वो 2000 रुपये में हो जाएगी। जितनी भी एलईडियां हैं तो जो भी काम उसका होगा वो आपके बिल्कुल सामने होगा। हर तरह के आपने पैनल चेंज करवाना है, आपकी पैनल पे लाइन आ चुकी है, आपका पैनल टूट चुका है, तो भी भाई के पास इसका हल है। ठीक है, भाई का नंबर स्क्रीन पे चल रहा होगा, भाई से कांटेक्ट कर सकते हैं। और इनका एड्रेस जो है वो हमने एक फुल वीडियो बनाई है यूट्यूब पे। अगर आप फुल वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे चले जाएं, आपको फुल वीडियो मिल जाएगी। बहुत शुक्रिया।